अब समस्या मैं दिखा लूँ। वो कोई आ रहा हो तो वहां से चल वो चला है। ये है। अब मैं ऑफिस में होता तो आ भी जाता, पर अब आज तो घर पे। इसके लिए आज तो घर पे है नहीं, इसलिए प्लानिंग पहले ही हो जाती है घर से।